व्हाट इज अप गाइस। तो सीन्स कुछ ऐसे हैं कि आज की वीडियो में मेरे पास है कि आईफोन ब्रांड न्यू आईफोन 10s, ठीक है गाइस, ये 250 GB वेरिएंट सिल्वर कलर आईफोन है। तो गाइस आप इसके साइड में देख सकते हैं कि इस आईफोन के साइड में एक मेटल स्टेनलेस स्टील की बॉर्डर दी गई है। तो गाइस इससे पहले मैंने आईफोन के साथ ये एक्सपेरिमेंट नहीं किया था जो आज मैं करने वाला हूं। तो गाइस मेरे पास एक सीक्रेट टूल है जो मैं आपको दिखाने वाला हूं अभी। तो गाइस ये देखिए मेरा सीक्रेट टूल। तो गाइज ये एक एंगल कटिंग ग्राइंडर है जिसके थ्रू मैं आईफोन को कट करके या ग्राइंड करके देखूंगा, क्योंकि इससे पहले मैंने एक्सपेरिमेंट किया नहीं था, मैंने आपको बताया पहले। तो मैं इसको ग्राइंडर से ग्राइंड करके देखूंगा और उसके बाद हम एंड में देखते हैं कि आईफोन के साथ क्या होता है। वो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बता दूं कि आप इस एक्सपेरिमेंट को अपने घर पे ट्राई बिल्कुल ना करें। तो गाइज बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज क्रेजी इंजीनियर को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अगर पसंद नहीं आती है तो डिसलाइक करें, और आपको वीडियो कैसी लगी वो एंड में कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है गाइज। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये रहा मेरे हाथ में आईफोन एंड मैं इस प्रोटोटाइप आईफोन को माउंट करने वाला हूँ बेंच वाइज पे, जो आप अभी पीछे देख सकते हैं। तो गाइज बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं, मतलब एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करते हैं यार। तो गाइस ये मैंने बेंच वाइज पे लगा दिया है, इसको मैं वाइस को टाइट करूंगा। आप देख सकते हैं हमारा आईफोन बिल्कुल फुल्ली फिक्स हो चुका है इसमें। अब ये मैंने स्क्रीन की ऑन कर दी है, ठीक है। अब हम इस आईफोन को कट करेंगे। तो गाइस फाइनली ये रहा मेरा ग्राइंडर एंड मैं फाइनली आईफोन को कट करने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हैं ये आईफोन का थोड़ा सा कट हो जाए और इसकी स्क्रीन गाइस नॉच के ऊपर बिल्कुल आ गया है। मैं आपको क्लोज से दिखाता हूँ थोड़ा, ठीक है गाइस। और अब आगे भी हम इसको थोड़ा और कट कर देते हैं। गाइस आपने देखा ना किस तरीके से इसमें से स्पार्क्स बाहर आ रहे हैं। गाइस मुझे तो बहुत मजा आ रहा है इसको कट करने में। ठीक है, और कंटिन्यू करते हैं। गाइस इसके आगे तो बहुत डिफिकल्टी हो रही है आईफोन को कट करने में। अब मैं आपको क्लोज से दिखा देता हूँ इसको। तो गाइस आप क्लोज से देखिए इस आईफोन को कि किस एक्सट्रीमली बुरी तरीके से ये बिल्कुल कट हो चुका है। यहाँ तक ग्राइंड कर दिया मैंने इसको, ठीक है गाइस। तो ये आगे डिस्प्ले पे देख लिया आप कितना अच्छा तरीके से बिल्कुल एक कट दिख रहा है आईफोन के अंदर। ओके गाइस ठीक है, अब हम इसको साइड से करता हूँ गाइस। मैं इसको ओपन करके साइड से माउंट करता हूँ। ठीक है, मैंने इसको बिल्कुल टाइट माउंट कर दिया है साइड से। अब मैं इसके जो बटन वाला पोर्शन है वहां से इस आईफोन को कट करूंगा, ठीक है गाइस। ओहो गाइस ये आईफोन का बटन निकल गया है साइड का, ये आप देखें स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको क्लियरली। इसका वॉल्यूम बटन, वॉल्यूम डाउन बटन है, में भी ये वॉल्यूम डाउन बटन निकल गया है इसका, ठीक है गाइस। हम कंटिन्यू इसको कट कर। सो गाइस आप क्लियरली देख सकते हैं आईफोन पूरी तरीके से कट हो चुका है एंड ये रहा आपका ब्रांड न्यू आईफोन 10 जो मैंने आपको स्टार्ट में दिखाया था वीडियो के। अब आप कंपेयर कर सकते हैं। तो गाइज यही था हमारा एक्सपेरिमेंट आज का। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, मैंने पहले बोला था लाइक करें, अगर अच्छी नहीं लगी हो तो डिसलाइक करें।
तो गाइस लाइक तो बनता है, एक आईफोन पे एक्सपेरिमेंट किया है हमने सिर्फ आप लोगों के लिए। ठीक है गाइस, तो आगे इससे वीडियो देखने के लिए क्रेजी इंजीनियर के साथ बने रहें एंड पीस आउट। तो कट कर